बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब अल्लाह के फजल से खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों आज मैं डेजर्ट ईगल पिस्टल्स लेके हाजिर हो रहा हूँ जी। और ये तीनों पिस्टल डेजर्ट ईगल है। और ये वाला जो है ये 44 बोर में है, ये 357 मैग्नम में है, और ये 50 AE 50 बोर में है। और तीनों अमेरिका के बने हुए हैं। हालांकि कहा जाता है कि इनकी जो डिज़ाइनिंग है वो इजरायली मिलिट्री ने की होगी। मुझे तो इसमें मुझे सही पता नहीं है कि इसके अंदर इजरायली मिलिट्री के साथ क्या अमेरिकन भी उनका भी कुछ हाथ था या नहीं था, लेकिन जो भी है अमेरिका बना रहा है और ये मेड इन अमेरिका है, USA है। ये आपके सामने लिखा हुआ है कि ये आपको मैं ये बता रहा हूँ जी। और ये देखिए ये तीनों जो है मेड इन USA हैं। अच्छा दोस्तों, ये 1979 में से लेकर 1982 तक इसकी डिज़ाइनिंग होती रही है। और उसके बाद 1983 में ये बनने शुरू हुए, जो अभी तक बन रहे हैं ये पिस्टल। ये गोल्ड प्लेटेड पिस्टल आज से कुछ 4-5 साल पहले मैंने इसकी वीडियो अपलोड की थी आप दोस्तों के लिए, तो आपने देखी होगी। ये उस वक्त ये पहला पिस्टल था जो पाकिस्तान में आया था गोल्ड प्लेटेड, और इसकी प्राइस थी उस वक्त 25 लाख जो मैंने बताई थी। तो काफ़ी दोस्त कुछ हैरान भी हुए थे, कुछ परेशान हुए थे कि यार ये इतना महंगा पिस्टल इसकी प्राइस नहीं हो सकती। लेकिन बाद में गोल्ड प्लेटेड तो नहीं आए, मे भी शायद आया हो, मुझे मेरे इल्म में नहीं है। लेकिन जो दूसरा ये ग्रे कलर है या जिस तरह ये वाइट में इनमें आए हैं पाकिस्तान में, तो वो यहाँ पे 24-25 लाख रुपए में सेल होते रहे हैं। प्राइस अप डाउन कभी कभी हो जाती है मार्केट के हिसाब से। और आजकल ये पिस्टल तकरीबन 22 से 25 के दरमियान अगर आपको मार्केट से मिलेंगे तो 22 से 25 लाख के दरमियान में मिलेंगे। और इनका वज़न जो है, वज़न इनका तकरीबन 2 किलो से ज़्यादा है, तकरीबन 2.5 किलो के नज़दीक मैं कह सकता हूँ। सिंगल हैंड से तो ये फ़ायर हो ही नहीं सकता। इवन सिंगल हैंड से फ़ायर क्या होना जी, मैंने काफ़ी कोशिश करता रहा हूँ कि ये देखिए ये सिंगल एक्शन पिस्टल है दोस्तों, ये डबल एक्शन पिस्टल नहीं है, सिंगल एक्शन है। और इसकी जो सेफ्टी इसकी राइट लेफ़्ट दोनों साइडों पे है। और इन्होंने अच्छी इसकी सेफ्टी भी काफ़ी अच्छी इन्होंने डिज़ाइन की है। और इसकी ये देखिए जो इसके ऊपर आप स्कोप भी लगा सकते हैं, रेड डॉट लगा सकते हैं। और इसकी 200 मीटर तक इसकी इफ़ेक्टिव रेंज है, और 470 मीटर पर सेकंड इसकी मज़ल वेलोसिटी है। इस पिस्टल की रबर ग्रिप के साथ है। और इसकी अगर मैं आपको मैगज़ीन लगा के एक चीज़ आपको बताऊं कि इसका फंक्शन थोड़ा सा, ये देखिए ये मैगज़ीन नीचे, ये देखिए दोस्तों, इसका जिस तरह .223 राइफ़ल्स हैं, उनका जो छोटा बोल्ट रोटेटिंग बोल्ट है, ये रोटेटिंग बोल्ट के साथ है M4 में जिस तरह लगा होता है। इवन आप कह सकते हैं क्लैशनकोफ में भी रोटेटिंग बोल्ट लगा होता है जिसके अंदर फायरिंग पिन होती है। ये भी उसी डिज़ाइन पे है। या राइफ़ल ने इनका डिज़ाइन चोरी किया है या कॉपी किया है, सॉरी चोरी का लफ्ज़ गलत आ जाता है, या फिर इन्होंने उसका किया है, कुछ ना कुछ ज़रूर है। तो ये इसकी टोटल जो है ये तकरीबन 10.6 इंच इसकी टोटल लंबाई है। और इसकी अगर मैं आपको बताऊं जी, इसकी जो ऊंचाई है वो तकरीबन 6.25 इंच है, 6.25 इंच। और इसकी अगर चौड़ाई अगर देखें तो 1.25 इंच इसकी उसका चौड़ाई है। इसके अंदर आयरन साइट है और फिक्स साइट है, ये एडजस्टेबल नहीं है। और कंपनी ने गालिबन ये एक ही जगह पे फिक्स किए हैं और बिल्कुल ज़ीरो करके भेजा हुआ है। और ज़ाहिर है मैं आपसे ये तो नहीं कहूँगा कि इसको मैं फ़ायर करके कभी टारगेट पे चेक करूँगा, मेरे से तो ये 2.5 किलो का इतना वज़नी है, तो वो उठाया भी नहीं जाता, तो फायर कहाँ से सही हो सकेगा। हाँ, फायर अगर करूँगा तो ज़ाहिर है टारगेट से कहीं दूर जाके नीचे ऊपर साइडों पे ही फायर जाएगा मेरा, क्योंकि ये उठाया नहीं जाता। जो
پسٹل یا کوئی بھی ویپن جو آپ کی گریپ میں، جو آپ کے ہاتھ میں صحیح بیٹھ نہیں رہا اور آپ اس کو ایم نہیں کر رہے، صحیح کر رہے، تو وہ آپ ٹارگٹ پہ فائر نہیں ہو سکتا۔ ان کی اگر میں بولوں تو اس کی ذرا بلٹ ذرا مشکل سے مارکیٹ سے، پسٹل تو آ گئے ہیں کچھ نہ کچھ۔ اب آپ دیکھیں یہ اس کا جو 357 ہے، اس کی جو بلٹ ہے یہ 357 اسپیشل بلٹ آتی ہے اس کے لیے، اور وہ بھی تقریباً 12 سے 1400 روپے کی ایک بلٹ ہے، اور وہ بھی ہر جگہ سے نہیں ملتی۔ اور ظاہر ہے جی، اب جن دوستوں نے یہ رکھے ہیں یہ تو پھر وہی اس کا خرچہ پورا کر سکتے ہیں۔ عام بندہ تو اس کو نہ خرید سکتا ہے نہ فائر کر سکتا ہے۔ اور اس میں اگر دیکھیں، اس میں 9 بلیٹ آتے ہیں 357 میں، اور اگر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ 44 بور ہے، یہ بہت زیادہ موسٹ پاورفل آپ کہہ سکتے ہیں۔ اس کے اندر 8 آتے ہیں، اور اگر میں اس سے بھی ہٹ کے اگر 50 پہ چلا جاؤں تو یہ اور زیادہ پاورفل، جس کے اندر 7 بلیٹ آتے ہیں۔ آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ کتنے خطرناک بور ہیں، یہ بہت زیادہ پاورفل بور ہیں۔ خطرناک کا لفظ تو میں ساتھ ایسی منہ سے نکل گیا۔ دوستو ویسے پسٹل اچھا ہے، فل میٹل کے اندر ہے اس کے لیے، کیونکہ یہ الائے باڈی میں نہیں ہے، اور پیور اس کا میٹل میں ہے، اور انہوں نے میگنم اور ریسرچ اور یہ میڈ ان یو ایس اے جو ہے انہوں نے کیا ہوا ہے۔ دوستو اس پہ اگر بات کرنا چاہیں تو کافی ٹائم تک بات کر سکتے ہیں، اس کی ساری اور بھی ہسٹری کافی ہے، لیکن کوئی فائدہ نہیں۔ بس یہی پسٹل ہیں جو عام بندہ، میرے جیسا بندہ خرید نہیں سکتا، استعمال نہیں کر سکتا۔ شوقین بندوں کا کام ہے جی، اور وہی کرتے ہیں، یہ انہوں نے ہی رکھے ہوئے ہیں۔ دوستو اگر آج کی یہ ویڈیو پسند آئے ضرور لائک کیجیے گا، جن دوستوں کو پسند نہ آئے وہ ڈبل لائک کریں، اور جو نئے دوست آ رہے ہیں ان سے درخواست ہے وہ سبسکرائب کر لیں، اور مجھے ہمیشہ کی طرح اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔